एक ऐसा पक्षी है जो अपने ही जंगल में आग लगा देता है। इस पक्षी का नाम फायरहॉक है और ये ऐसा अपने खाने के लिए करता है। बाकी पक्षियों की तरह ये खाने की तलाश में नहीं जाता, बल्कि एक छोटी सी सूखी लकड़ी खोजता है जिसमें ये आग लगा सके और उसमें अलग अलग तरीके से आग लगाने की कोशिश करता है। और एक बार आग लगने के बाद ये पक्षी उस लकड़ी को जंगल में जाकर छोड़ देती है, जिससे पूरे जंगल में आग लग जाती है। फिर ये जंगल के बाहर उड़ते हैं और जैसे ही कोई शिकार बाहर आता है ये उसे दबोच लेते हैं। ऐसे ही कुछ यूनिक जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर